प्लेटिपस। ये प्लेटिपस महाशय इतने अजीब हैं कि इनका शरीर तो जानवर का है, पर बतख जैसी चोंच लेके घूमते हैं। पूंछ किसी और जानवर की, पाँव किसी और जानवर के लगते हैं। मतलब ऐसा लगता है कि 4-5 जानवरों को मिला के इसको बना दिया बस। पहली बार जब साइंटिस्टों को प्लेटिपस के बारे में पता चला तो उनका दिमाग घूम गया। उनको विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा जानवर असलियत में हो भी सकता है, क्योंकि ये एक अकेला ऐसा जानवर है जिसके अंदर पक्षियों की भी क्वालिटी है, जानवरों की भी, और रेप्टाइल्स यानी सांप की भी क्वालिटी है। कतई भेलपुरी बना दी। ये है तो जानवर, पर डायरेक्ट बच्चे नहीं अंडे देता है, और इनके शरीर से दूध का पसीना निकलता है। प्लेटिपस जमीन और पानी दोनों में रह सकता है, पर पानी में जाते ही अपनी आंखें बंद कर लेता है, क्योंकि इनकी चोंच से निकलता है करंट, जिसकी वजह से ये शिकार कर पाते हैं, वो भी आंखें बंद करके।